हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मैं राजवीर शर्मा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक पंचम। मैं दोस्तों आज आपको बताने वाला हूं और दिखाने वाला हूं महिंद्रा कंपनी का साइलेंट जनरेटर। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। दोस्तों मैंने पहले भी बोला हूँ आपको कि मैं दिखाने वाला हूँ महिंद्रा का साइलेंट जनरेटर, जो कि मैंने आपको डीजे लाइव डांसिंग के लिए ट्रॉली बना रहे उसके लिए मैंने मंगवाया हूँ। तो दोस्तों मैं इसका प्राइस और मैंने कहाँ से मंगवाया हूँ तो वीडियो के लास्ट में आपको बताऊँगा, तो वीडियो में शुरू से अंत तक जरूर बने रहिए। उससे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि इसका वजन 800 kg है और इसका पावर जो है 20 kV का। तो ये महिंद्रा कंपनी का जनरेटर है दोस्तों। चलिए उससे पहले आपको दिखाऊँ कि विदाउट मशीन का इस 800 kg जनरेटर को एक 407 में कैसे लोड किया जा रहा है। चलिए देखते हैं। जैसा कि बात करें दोस्तों 20 kV महिंद्रा का पावर जनरेटर की, तो इसके प्राइस की बात करें तो 3,15,000 रुपये पड़ते हैं, जो कि ये 20 kV महिंद्रा का पावरहोल्ड डीजल जनरेटर है। वोल्टेज 230 वोल्टेज से 415 वोल्ट तक ये जनरेट करता है। इसके कूलिंग सिस्टम की बात करें तो ऑयल कूलिंग, वाटर कूलिंग, ऑयल कूलिंग, वाटर कूलिंग, पावर 20 kV, AC सिंगल फेज और 3 फेज दिया हुआ है।